पढ़ाएं कम सिखाएं ज़्यादा। इस टेस्ट ट्यूब के अंदर डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। मैं इसके अंदर मैग्नीशियम मेटल को डालने लगा हूं। आप देख रही हैं कि बहुत ज़्यादा फास्ट केमिकल रिएक्शन है। अब सारी गैस इसके अंदर कलेक्ट हो जाएगी और गैस बन रही है हाइड्रोजन गैस। Pop sound is produced because of hydrogen gas.